हेलो स्टूडेंट्स। आज हम देखेंगे स्काइलर पोएम का स्टेंजा नंबर 11, लाइन नंबर 51। टेक्स्ट। Like a rose embowered in its own green leaves by warm winds deflowered till the scent it gives make faint with too much sweet these heavy winged thieves। पोइट इन पंक्तियों में स्काइलर पक्षी की तुलना विभिन्न सुंदर वस्तुओं से करता है। वह कहता है, लाइक ए रोज एम्बावर्ड इन इट्स ओन ग्रीन लीव्स। वह स्काइलर पक्षी की तुलना एक ऐसे गुलाब के फूल से करता है जो अपनी पत्तियों के मध्य में छिपा हुआ है, जो पत्तियां गुलाब के चारों ओर है और उन्होंने गुलाब के लिए एक लता कुंज के समान स्थान बना लिया है। बाई वार्म विंड्स डीफ्लावर्ड टिल द सेंट इट गिव्स। हवाओं ने गुलाब को पूरी तरह खिला दिया है, परिणाम स्वरूप जो सुगंध उसमें से निकलती है उसके कारण हवाएं मंद गति से चलने लगी है, मानो अत्यधिक सुगंध के बोझ से हवाएं तेज नहीं चल पा रही है। मेक फेंट विथ टू मच स्वीट दीज हैवी विंग्ड थीव्स। कवि कल्पना करता है कि सुगंध का बोझ हवाओं को धीमी गति से चलने के लिए बाध्य कर रहा है। जिस प्रकार से गुलाब स्वयं दिखाई नहीं देता परंतु उसकी सुगंध बाग में फैली हुई होती है, उसी प्रकार स्काइलर पक्षी दिखाई नहीं देता पर उसके गाने की आवाज़ सारे वातावरण में छाई हुई है। हवाओं को चोर कहा गया है क्योंकि उन्होंने गुलाब की सुगंध को चुरा लिया है। नेक्स्ट स्टेंजा। Sound of vernal showers on the twinkling grass, rain awakened flowers, all that ever was, joyous and clear and fresh, thy music doth surpass। Sound of vernal showers on the twinkling grass। इन पंक्तियों में कवि पुनः स्काइलर पक्षी के गाने के विषय में बताता है। वह कहता है कि साउंड ऑफ वर्नल शावर्स ऑन द ट्विंकलिंग ग्रास, जब वसंत में घास पर वर्षा की बूंदें टपकती है तो वे सूर्य की किरणों में सितारों के समान चमकती है। ये सबसे चमकदार चीज़ें हैं। वर्षा की बौछार के बाद फूल भी ऐसे लगते हैं। रेन अवेकन फ्लावर्स ऑल दैट एवर वॉज जॉयस। वर्षा की बौछार के बाद फूल ऐसे लगते हैं मानो नींद से जागे किसी बच्चे का धोया हुआ चेहरा हो। बसंत ऋतु की हल्की वर्षा के बाद ये फूल विशेष रूप से ताजगी लिए हुए दिखाई देते हैं। ऑल दैट एवर वॉज जॉयस एंड क्लियर एंड फ्रेश, दाई म्यूजिक द सरपास। स्काइलर पक्षी का संगीत बसंत ऋतु की वर्षा के संगीत से अधिक मीठा होता है। यह उन फूलों से भी अधिक ताज़ा लगता है जो बसंत ऋतु की बौछार में खिलते हैं। स्काइलर पक्षी का संगीत किसी भी अन्य चीज़ से अधिक आनंदमय, अधिक स्पष्ट और अधिक ताजगी वाला होता है। टीच अस स्प्राइट और वर्ड, व्हाट स्वीट थॉट्स आर थाइन। I have never heard praise of love or wine that painted forth a flood of rapture so divine। इन पंक्तियों में कवि अपने हृदय में पक्षी के आनंद से भरे गाने को सुनकर जो सुंदर भाव पैदा होता है उनका वर्णन करता है। टीच अस स्प्राइट और वर्ड, व्हाट स्वीट थॉट्स आर थाइन। कवि कहता है कि उसकी इच्छा है कि स्काइलर पक्षी, चाहे वह पक्षी है या कोई आत्मा, उसे अपने मधुर गानों के भाव बता दे। वह कहता है, What sweet thoughts are thine, I have never heard praise of love or wine।
वह कहता है कि मैंने कोई प्रेम का गीत या इतने अधिक तीव्र भावों से भरा हुआ नहीं सुना है। कवि कहता है कि स्काइलर पक्षी के गाने जितनी तीव्र भावनाओं और उल्लास से पूर्ण है, उतना कोई प्रेम गीत भी नहीं हो सकता। That 24th flood of rapture so divine. Chorus, hymnal, or triumphal chant mixed with thine would be all, but an empty want, a thing wherein we feel there is some hidden want. कवि कहता है कि स्काइलर पक्षी के गाने की तुलना में विवाह के गीत या विजय के उल्लास भरे गीत भी व्यर्थ लगते हैं। Matched with thine would be all, but an empty want, a thing wherein we feel there is some hidden want. और हमें ऐसा लगता है कि इन गानों में कोई छुपी हुई खराबी है तथा ये गाने वास्तव में क्या है हम कुछ नहीं कह सकते। कवि के कहने का तात्पर्य है कि विवाह से संबंधित कोई गीत हो या कोई भी विजय का गीत इतना मीठा व उल्लास में नहीं हो सकता जितने कि स्काइलर पक्षी के गाने होते हैं। Next stanza. What objects are fountains of thy happy strain? What fields or waves or mountains? What shapes or sky or plain? What love of thine own kind? What ignorance of pain? इन पंक्तियों में कवि स्काइलर पक्षी के मधुर गीतों की विषय वस्तु के बारे में कल्पना करता है। वह स्काइलर पक्षी से पूछता है कि What objects are fountains ऑफ थाई हैप्पी स्ट्रेन। वह उससे पूछता है कि उसके मधुर गीत किन चीज़ों के विषय में है। वह पूछता है क्या उसके गाने खेतों, पहाड़ों और समुद्र की लहरों के बारे में है। वॉट फील्ड्स और वेव्स और माउंटेन, वॉट शेप्स ऑफ स्काई और प्लेन, वॉट लव ऑफ थाइन ओन काइंड, वॉट इग्नोरेंस ऑफ प्लेन। वह पूछता है क्या उसके गाने खेतों, पहाड़ों और समुद्र की लहरों के बारे में है। वह पुनः पूछता है क्या स्वर्ग व पृथ्वी का सौंदर्य उसके गानों की विषय वस्तु है। वह पूछता है क्या उसका गाना उसकी प्रेमिका के प्रति उसके प्रेम के बारे में है। वॉट इग्नोरेंस ऑफ पेन। वह पूछता है कि क्या तुम्हारे गाने के माधुर्य का कारण यह है कि तुमने कभी दुख का अनुभव नहीं किया। शैली के लिए यह संसार दुखों से भरा हुआ था तथा जब कोई शारीरिक या मानसिक दुखों से त्रस्त होता है तो वह मधुर संगीत प्रस्तुत नहीं कर सकता। नेक्स्ट स्टेंजा। विथ thy clear keen joyance, languor cannot be shadow of annoyance. Never came near thee, thou lovest, but never knew love sad satiety. स्काइलर पक्षी का आनंद पूर्ण है, वह कभी कम नहीं होता। इसका आनंद शुद्ध है तथा इसमें किसी प्रकार का मिश्रण नहीं है। लैंगोर कैन नॉट बी, इसमें कोई मिश्रण नहीं है। वह कभी कहता है कि शैडो ऑफ एनोयंस नेवर केम नियर थी। जो आनंद स्काइलर पक्षी उठाता है वे सदा ताजे और तीव्र होते हैं, उनमें कभी किसी भी प्रकार का दुख मिश्रित नहीं होता है। स्काइलर पक्षी के आनंदों में कभी कमी नहीं आ सकती। स्काइलर पक्षी में प्रेम करता है दाउ लवेस्ट बट नेवर न्यू लव सैड स्टाइटी, परंतु उसके प्रेम की सीमा ऐसी नहीं है जिसमें प्रेमिका के प्रति प्रेम में किसी प्रकार की कमी आ जाए। ओके, थैंक यू। नेक्स्ट स्टेंजा नेक्स्ट वीडियो में।